दोस्तों यह कोरेक्स डीएक्स सिरप है जिसके अंदर डेक्स्ट्रोमिथार्फोन हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरोफेनामाइन मैलेट नाम की दवा होती है। दोस्तों यह अल्कोहल फ्री और कोडीन फ्री होता है, यानी कि इसमें अल्कोहल कोडीन की मात्रा नहीं होती है। अब इसके उपयोग की हम बात करें तो इसका मुख्य उपयोग सूखी खांसी के इलाज में किया जाता है, यानी जिस खांसी के साथ कफ या बलगम नहीं निकलता है। यह सिरप सर्दी खांसी के लक्षणों जैसे छींक आना, नाक बहना, गले में खराश, आंख से पानी आना और एलर्जी के कारण होने वाली खांसी में भी राहत देता है।